ਕੜੀਆ ਇਕਬਾਲ ਗਿੱਲ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲ ਗਿੰਦਰ ਤੇ ਨੌਜਨ ਬਿੱਲਾ ਚਾਰਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਚੇਨ ਹੈ ਘੁੰਮ ਰਹੀ ਹੈ। ਲਓ ਵੇਖੋ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਗਨਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਤਲਵੰਡੀ ਵਾਲਾ ਇਹ ਜੱਫਾ ਨਹੀਂ ਲਾ ਸਕਿਆ ਤੇ ਕੋਟ ਕਰੋੜੀਏ ਮਹਾਨ ਕਬੱਡੀ ਖਿਡਾਰੀ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਹੈ ਵੀ ਪੁਆਇੰਟ ਇਸ ਵੇਲੇ ਰੇਡਰ ਦਾ ਹੈ, ਪੁਆਇੰਟ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸੀਚੇਵਾਲ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਜਾ ਜੁੜਿਆ। ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸੁਨੇਹਰ ਤੇ ਕੋਟ ਕਰੋੜ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਅਗਲੇ ਮੈਚ ਦੇ ਲਈ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਣ। ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸੁਨੇਹਰ ਤੇ ਕੋਟ ਕਰੋੜ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਟੀਮਾਂ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇਰੀ ਤੇ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣ। ਲਓ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਤੀਰਥ ਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਇਹ ਆ ਧਰਮਕੋਟ ਦਾ ਲੱਖਾ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਲੱਖਾਂ ਜੇ ਪੁਆਇੰਟ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਆ ਧਰਮਕੋਟ ਜਾਂ ਲੱਖਾਂ ਮੇਰੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀਰੋ। ਮਨਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦਾ ਸੀਚੇਵਾਲ ਪਿੰਡ ਹੈ। ਲਓ ਦੇਖੋ ਸਾਹਮਣੇ ਮਨਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਪਾਈ ਹੋਈ ਕਬੱਡੀ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਚਾਰ ਜਾਫੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇਕਬਾਲ ਸਿਆ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ 13 ਵੀ ਕਬਜ਼ਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਦੇਖੋ ਗਗਨ ਹੈ। ਲਓ ਸਾਹਮਣੇ ਬਿੱਲਾ ਗਗਨੇ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਲਓ ਗਿੱਟਾ ਫੜਿਆ ਤੇ ਛਡਾਇਆ ਗਿੱਟਾ ਹੈ। ਆਓ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦਾ ਸੀਚੇ ਵਾਲੀਆ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਨੰਬਰ ਜੋੜਦਾ ਹੋਇਆ। ਲਓ ਇੱਧਰ ਦੇਖਾਂਗੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਗੋਲੂ ਰਾਜਵਰ ਪਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਵਧਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਖੇਡ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਪਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਪੰਮਾ ਸੀਚੇਵਾਲ ਦਾ ਹੈ, ਨਾਲ ਜੱਗਾ ਕੈਨੇਡਾ ਵੀ ਖੇਡਦਾ, ਇੰਡੀਆ ਵੀ ਖੇਡਦਾ, ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਸਿਲੈਕਟ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ, ਨਾਲ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪਾਲ ਹੈ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਤੀਰਥ ਸਿੰਘ ਹੈ, ਚਾਰੇ ਕੈਮ ਜਾਫੀਆਂ ਦੀ ਘੁੰਮਦੀ ਹੋਈ ਚੈਨ ਹੈ। ਇੱਧਰ ਪਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਪੰਮੇ ਨੇ ਲਾ ਗੁੱਟ ਫੜ ਕੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਪੱਟਾਂ ਨੂੰ ਖਿੱਚ ਪਾਈ ਹੈ ਔਰ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਜੋੜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਚੱਲ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਲੰਬੜਾ ਪਾ ਕਬੱਡੀ ਖੇਡ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ। ਲਓ 1000 ਰੁਪਇਆ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਾਦਾ ਜੀ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤਾ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਜੱਫਾ ਲੱਗਦਾ 1000 ਰੁਪਇਆ ਹੋਊਗਾ। ਲਓ ਦੇਖੋ ਸਾਹਮਣੇ ਖੇਡ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ 3 ਕਬੱਡੀਆਂ ਪਾਊਗਾ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ। 3 ਕਬੱਡੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ 1000 ਰੁਪਇਆ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਾਂਗੇ। 1 ਕਬੱਡੀ ਪੈ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, 2 ਅਜੇ ਬਾਕੀ ਹੈ। ਜੇ ਜੱਫਾ ਲੱਗਦਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਇਸ ਮੁੰਡੇ ਲੰਬੜ ਨੂੰ 1000 ਰੁਪਇਆ ਦਿੱਤਾ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਲਓ ਦੇਖੋ ਧਰਮਕੋਟ ਦਾ ਲੱਖਾ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ, ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਪਰਮਜੀਤ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਲੱਖਾ, ਹਰਜੀ ਪਾਸੇ ਹੈਰੀਸਾ ਗੱਭਰੂ ਪੁੱਤ ਕਬਾਵਾਂ ਦੇ। ਆ ਦੇਖੋ ਖੇਡ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੇਡਦੇ ਨੇ ਚਾਵਾਂ ਦੇ। ਲਓ ਮਨਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸੀਚੇ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਉਧਰ ਗੁਰਤੇਜ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਾਡੇ ਵਲਟੋਏ ਵਾਲੇ ਸਰਪੰਚ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਬੋਲਾਂ ਦਾ ਮਾਣ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਕਹਿੰਦੇ ਬਲਟੋਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਵੱਡਾ ਮੇਲਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਤੇ ਕਦੇ ਮੇਰੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀਰੋ ਜਲਾਲ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੌਣਕਾਂ ਲਾਈਆਂ ਗੁਰਤੇਜ ਸਿੰਘ ਹੋਣਾ ਨੇ। ਪਰ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੀਏ ਨੌਜਵਾਨ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਗਗਨਾ ਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਮਨਜਿੰਦਰ ਸੀਚੇ ਵਾਲੀ ਆ। ਜੇ ਤੇ ਜੱਫੇ ਦਾ ਨਜ਼ਾਰਾ ਆ ਰਿਹਾ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਲਲਕਾਰਾ ਜ਼ਰੂਰ ਮਾਰ ਕੇ ਦੱਸਿਓ ਮੇਰੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀਰੋ। ਐਨ ਕਹਿੰਦੇ ਸਿਰੇ ਦੀ ਖੇਡ ਹੈ, ਬਸ ਸੋਹਣੀ ਖੇਡ ਕਬੱਡੀ ਦੀ, ਬਸ ਸੋਹਣੀ ਖੇਡ ਕਬੱਡੀ ਦੀ। ਇੱਧਰ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਫੋਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀਡੀਓ ਕਲਿੱਪ ਬਣਾ ਰਹੇ ਆ। ਹਾਂਜੀ, ਯਾਦਗਾਰੀ ਪਲ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਫੋਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਂਭ ਰਹੇ ਆ। ਲਓ 500 ਰੁਪਇਆ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਦਾਦਾ ਜੀ ਦੀ ਯਾਦ ਵਾਲਾ ਇਸ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਲਈ ਮਾਨ ਸਨਮਾਨ ਹੈ, ਜਾਫੀ ਦੇ ਲਈ 500 ਰੁਪਏ ਦਾ ਮਾਨ ਸਨਮਾਨ ਹੈ, ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਦੇਣ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਾਂਗੇ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦਾ, ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਾਂਗੇ। ਲਓ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ 1000 ਰੁਪਏ ਦੀ ਕਬੱਡੀਆਂ 3 ਪੈਣੀਆਂ, ਆਪਾਂ ਦੇਖਾਂਗੇ। 1 ਪੈ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, 1 ਆਹ ਲੰਬੜ ਦੀ ਕਬੱਡੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦ ਵੀ ਸੋਚਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਈਏ ਨਿੱਤ ਅਰਦਾਸਾਂ ਕਰਦੇ ਰਹੀਏ ਉਹ ਗੁਰੂਆਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਉੱਤੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਨੈਣ ਤਰਸਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਨਨਕਾਣਾ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਨੈਣ ਤਰਸਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਨਨਕਾਣਾ ਦੇਖਣ ਨੂੰ। ਸੁਨੀਰਵੀ ਜੀ, ਪਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ, ਸਰਨਾਪੁਰ ਸਰਦਾਰ ਸਾਧੂ ਸਿੰਘ ਸੀਚੇਵਾਲ ਦੀ ਸਮੁੱਚੀ ਟੀਮ ਨੂੰ 100 ਰੁਪਏ ਦਾ ਨਾਮ ਭੇਜ ਰਹੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅਗਲੇ ਮੈਚ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਕੋਟ ਕਰੋੜ ਤੇ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਸਪੋਰਟ ਕਲੱਬ ਸੁਨੇਹਰ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਡਰੋਲੀ ਭਾਈ ਤੇ ਬਾਬੇ ਕੇ ਸੁਨੇਹਰ, ਇਹ ਟੀਮਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਲਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਉਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਵਾਹ ਉਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ, ਇਹ ਆ ਸੀਚੇ ਵਾਲੀ ਆ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ, ਜਿਸ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਪੁਆਇੰਟ ਦਾ ਵਾਧਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਚੱਲ ਵੀ ਅਮਨ ਲੰਬੜ ਪਾ ਵੀ ਗੱਭਰੂ ਆ ਕਬੱਡੀ, ਇਸ ਲਈ ਕਹਿੰਦੇ ਆਖਰੀ ਕਬੱਡੀ ਮੇਰੇ ਵੀਰੇ 1000 ਰੁਪਇਆ ਦਿੱਤਾ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਕਿਤੇ ਜੱਫਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਜਾਫੀ ਨੂੰ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਲੰਬੜ ਦਾ ਹੋਵੇਗਾ 1000 ਰੁਪਇਆ। ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੇ ਤਾਇਆ ਜੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਮਲੇਸ਼ੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ, 1000 ਦੀ ਕੰਨੀ ਫੜੀ ਹੈ, 1000 ਦੀ ਕੰਨੀ ਫੜੀ ਵੀ ਜੀ।
सूबेदार रेशम सिंह जी वालों सीचेवाल की टीम 500 रुपए का नाम भेजा जा रहा, असि उन्होंने बहुत धन्यवाद करते हैं। बहुत धन्यवाद सूबेदार रेशम सिंह जी, क्योंकि उन्होंने पुत्र भी खेलता। 1000 रुपया गुरप्रीत सिंह जी आप इस लंबर देता है, 1000 रुपया आप लंबर देता है, 500 रुपया आप जाफी देना है। उधर जेड़ा नौजवान है गगड़े दे विच कहिंदे गगन ने जफा लाया ते बल्ले बल्ले कराई है। इधर देखो सामने खेड़ दे मैदान दे विच आ भी पट्टू लगदा चंडिया कोच सियाणे दा, यह पम्मा सीचेवाल की धरती का। लै भी वीर करी इस लंबर की गल, खेड़ दे मैदान दे विच कौन जफा लाऊगा, भी लंबड़ा पा भी कबड्डी। जेड़े वीरां नूं अज दे मैचां दा स्वाद आया भी मैच वधिया ओवर नाले दे विचों ताड़ी जरूर मार के दसणगे। सारी संगत ही जी खुश है। 30वां सालाना जोड़ मेला ते कबड्डी का टूरनामेंट है जिहड़ा चल रहा है। मेरी बेनती एक प्रबंधक नूं भी इहनूं थोड़ा जिहा उच्चा चक दिओ जी, बड़ी मेहरबानी होवेगी। लो खेड़ मैदान दे विच इक पासे गगन है ते दूजे पासे नौजवान कहिंदे लंबड़ संधू चट्ठे पिंड दा पॉइंट लैके वापस जांदा होया। मैच समाप्त, गगड़े दे पॉइंट ने 9 ते 13.5 पॉइंट सीचे वाल दे। वधिया लग्या मैच, ताड़ी जरूर मार दिओ सीचे वाल दी टीम। आओ जी स्टेज ते आके अपना नाम जाड़ो सीचे वाल। अगला जिहड़ा मैच है वह खेड मैदान दे विच खेडा जाना है, हरगोबिंद क्लब सुनेर ते कोट करोड़ दा। राज जी तुसीं लंगर छक लीए, लंगर कहिंदे बड़ा स्वाद बनिया, लंगर हुंदा ही स्वाद है। रेशम सिंह जी सूबेदार वल्लों सीचे वाली टीम 500 रुपए का नाम, होर कुल 1000 रुपए का नाम जी, असि उन्होंने बहुत धन्यवाद करते हैं रेशम सिंह सूबेदार जी। ठीक है जी, धन्यवाद करांगे। ते नार सिंह जी मनीला वालों माया दे गफ्फे आए हैं। आओ जी राज जी बहुत वड्डा धन्यवाद है। उधर गुरु के लंगरां की गल की है, बाकी सच्चे पातशाह की मेहर है, लंगर हुंदे ही स्वाद ने, क्योंकि बड़ी श्रद्धा के नाल बनाए जाते हैं। उधर स्वर्गवासी बापू चन्नन सिंह जी, उन्होंने सपुत्र साहब गुरदयाल सिंह जी, दर्शन सिंह जी मलेशिया वाले, उन्होंने 1000 रुपया लंबर की कबड्डी से लाया तो उन्होंने देता है। 500 का जफा गगन ने लाया, अज वह भी अपना मान कर दिता है। आ भी मैच दर्शी भीरों बड़ा तकड़ा शुरू हो जा रहा है खेड के मैदान। एक पासे श्री गुरु हरगोबिंद साहब क्लब सुनेर है, दूसरे पासे कोट करोड़ गीते दा पिंड है, मुख्तार मिड्डी उन्हां दा पिंड है। बिल्लिया जल्दी मेरे वीर मैच शुरू करिए, आपां खेड दे मैदान दे विच दोनों टीमां जल्द आपो अपनियां सैदां लै लैण। मेरे वीर आ जिहड़े हुण मैच खेडे जाने खेड मैदान दे दर्शक वीरो, हरेक मैच दा तुसीं पूरा पूरा आनंद माणिया है, बहुत बहुत धन्नवाद करदे पूरे समुचे नगर वालों, ग्राम पंचायत वालों, प्रबंधक टूरनामेंट कमेटी वालों, दर्शक वीरो ਤੁਹਾਡਾ ਵੱਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ। ਆਓ ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਪ੍ਰਬੰਧ ਤਾਂ ਲੰਗਰ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕੀਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਮੈਚ ਦੇਖ ਕੇ ਜਾਣੇ ਹੈ। ਆ ਗੁਰੂ ਕੇ ਲੰਗਰ ਜਿਹੜੇ ਤੁੰਡ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਵਰਨਾਲੇ ਪਿੰਡ ਦੀਆਂ ਦੋ ਖਾਸ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲਣਗੀਆਂ। ਇੱਕ ਪਹਿਲੋ ਰੁਪਿੰਦਰ ਜਲਾਲ ਤੇ ਗੁਰਚਰਨ ਸੁਨੇਰ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਜਦੋਂ ਵੀ ਖੇਡ ਮੇਲੇ ਦੀਆਂ ਡੇਟਾਂ ਅਨਾਊਂਸ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹੈ, ਘਰ ਘਰ ਗਰਾਈ ਕਰਨ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਵੀਰ, ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਸਾਰੀ ਗਰਾਈ ਪਹੁੰਚਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਇਸ ਸਮੇਂ ਲੰਗਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੱਸੋ ਕਿਤੇ ਚੱਲਦਾ ਦੇਖਿਆ ਤਾਂ ਤਾੜੀ ਮਾਰੋ, ਮਾਰੋ ਹਾਂ ਤਾੜੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜ਼ੋਰਦਾਰ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਪ੍ਰਬੰਧ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਮੈਚ ਤੱਕਣ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਇਹੀ ਮਾਣ ਹੋਵੇ ਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਵੀਰ ਭੁੱਖਾ ਘਰ ਨਾ ਜਾਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੰਗਰ ਦਾ ਪੂਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਹਨੇਰੇ ਤੱਕ ਮੈਚਾਂ ਦਾ ਆਨੰਦ ਮਾਣਨਾ ਹੈ। ਹਾਂ ਬਾਕੀ ਜਾ ਕੇ ਛਾਪੇ ਵੱਲ ਹੱਥ ਨਾ ਮਾਰਨਾ ਪਵੇ, ਲੰਗਰ ਛੱਕ ਕੇ ਜਾਇਆ ਜੇ ਬਾਈ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ। ਉੱਧਰ ਜੋਰਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਰਾੜ ਸਾਹਿਬ, ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਬੜੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਮਾਣ ਹੈ ਵਕੀਲਾਂ ਵਾਲੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ, ਜੋਰਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਰਾੜ ਸਾਹਿਬ। ਲਓ ਮੈਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਖੇਡ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਕੋਟ ਕਰੋੜ ਦੀ ਟੀਮ ਹੈ ਤੇ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਕਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਰਪੰਚ ਸੁਨੇਰ ਵਾਲੇ ਦੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਟੀਮ ਹੈ, ਸ਼ਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਹੈ ਕਲੱਬ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਟੀਮ ਖੇਡਦੀ ਹੈ। ਲਓ ਚੜ੍ਹਦੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਹੈ, ਪਹਿਲੀ ਕਬੱਡੀ ਰਾਜੂ ਨੇ ਪਾਈ ਹੈ, ਜਥੇਦਾਰ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖੀਏ ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਦਾ ਪੁੱਤਰ, ਸੂਬੇਦਾਰ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਪਾਈ ਹੋਈ ਕਬੱਡੀ ਹੈ। ਤੇ ਇੱਧਰ ਗੱਲ ਪਿੰਡ ਵਾਲਾ
सच्ची बोली बोलिया कहता भाई नंबर कबड्डी के सरदार का है नंबर राजू का है। लो देखो अमनदीप सिंह मोना अगली कबड्डी पाउन दे बढ़िया होया कि माण वाली गल असी जम्मे हाँ पंजाब विच सोने की चिड़ी का नाम मिले खिताब मालिक जमीना दे ते पुत सरदारा दे साडे घरों चलते ने घर शाहूकार खुले रखी दे दिलां दे दरवाजे साडी रीस कौन कर लो असी हाँ पहले दोनों ही दिलां दे राजे ते साडी रीस कौन कर लो। लाओ देखते हैं भी इस समय खेड मैदान सोना सनेर पिंड वाला लाओ देखते रूप सिंह जी किंगरा साहब अवतार सिंह जी तारी साहब नीत प्रधान साढ़े सत्कार भी पुजे हुए ने गुरजन सनेर वड़ा सन्मान दिता है बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं अज भी वड़ा सन्मान बख्शा जाएगा। उधरले पासे पैफिक बड़ी ते चार जाफी खेड मैदान पर देखते पॉइंट जिहड़ा सनेर पिंड की टीम के खाते भी जुड़िया होया है। लाओ जेड़े दो धावी कबड्डिया पाउंदे ने कोट करोड़ की टीम के लिए मेरे वीरों कहिंदे जान एक सी ते दिल दो सी गुरपी डीपी दे नाल डाढ़ा मो डाढ़ा प्यार सी इन्हां धावियां दा मेरे वीरों आ कुलदीप सिंह कीपा भांगर पिंड वाला आंदा है ते पॉइंट जिहड़ा कोट करोड़ की टीम के खात में जुड़ गया है कि तेरे नाल वसारे दिन तेरे नाल गुजारे दिन की सी रब्बा जे दे दिंदा गुरप्रीत डीपी नूं चार क साल होर उतारे दिन अज उस वीर की याद में घाट महसूस होंगी मेरे वीरो और हमेशा उस खिडारी दी यादा इन्हां खेड ग्राउंड नाल जुड़िया रहनगियां। इधर खालसे दी पाई हुई कबड्डी के कलगियां वालिया लिखा की सिफत तेरी कागज कलम दे तेरा अंकार वड्डा तेरे चोज वड्डे तेरी वड्याई वड्डी तेरे गुणा दा चोजी भंडार वड्डा जुगा जुगा तक खालसे तो लथना नहीं गर्व वालियों का सिख कौम के आधार वड्डा सिख कौम के बहुते उधार वड्डा। वाकई साहबे कमाल साहब श्री गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज जी ने अपना आप मार के मेरे वीर सानू जीवन का ढंग सिखाया। लो देखो सामने पाई हुई नौजवान अमनदीप सिंह की कबड्डी है एक पासे देखो सामने खेड दे मैदान दे विच गुरचरण सिंह ते दूसरे पासे अमनदीप सिंह मोना लो देखांगे कदे सज्जे कदे खब्बे लो सामने चलता होया जोर तारियां बजियां तो पता लग जाता लोगों के दिल लग्या दा दुनिया पूजदी सदा जोधियां नूं कोई ना नहीं लैंदा मैदानों भज्जियां दा दुनिया पूजदी सदा जोधियां नूं कोई ना नहीं लैंदा मैदानों भज्जियां दा आ खेड दे मैदान विच लो किंगरे परिवार दे हीरे खिडारी दी पई हुई कबड्डी है उधर लखां नौजवान वध के कोशिश करदा गर्व दी धरती दा बिल्ला फैसला करदा भी पॉइंट जिहड़ा धावी दे खाते में जुड़ गया है। इधर कुलदीप सिंह कीपा भांगर पिंड वाला सामने कबड्डी पाउंदा है पैफी कबड्डी चार जाफियां ते बोलिया होया धावा इस गबरू का उधर हल्का जिहा टच ते बलराज गजन वाली कोशिश करता है पर पॉइंट धावी दे खाते में जुड़ गया है। चल भी नौजवान पा कबड्डी लव सिंह जी खालसे की कबड्डी के जित दे निशान सदा लाए जाते झंडे नाल पहला मार कलम का पिछों मार खंडे नाल चार ही तरीके नाल बंदा करे काम लालच जा शौक जा प्यार जा डंडे नाल जित दे निशान सदा लाए जाते झंडे नाल। अदर जगजीत सिंह नूं बेनती है अपने घर मोटरसाइकिल लै जावे वरनाले पिंड वाला लाओ एक पासे शीरा दूसरे पासे देखो खेड़ दे मैदान विच बल्ले बल्ले हो गई है किसी ने रौला नहीं पाउणा है किसी ने रौला नहीं पाउणा है। रौला नहीं पाउणा किसी ने असां पो मुंडे थोड़ी साटा ही सच्चे पातशाह मेहर करे और कोई गल नहीं सूबेदार जी तुसे नहीं बोलना कोई गल नहीं पिछे हो जाओ भाई पिछे हो जाओ कोई गल नहीं भाई जी मानते हैं चीज के विच रेफरी डिसीजन नहीं लै सकता मेरे भी तीन सकेंटा की कबड्डी है कुछ मजबूरियां बन जांदियां पैंदियां प्लीज मेरे वीर असी दोनों टीमों की कदर करते हैं जो फैसला वो फैसला तो रहना ही है
प्लीज खिलाड़ी भीरो कोई गल नहीं गल बजी बिल्ला जी आ जरा डिसीजन तुसी लो नहीं भीर रौला नहीं पाना कोई गल नहीं गुरु बिल्कुल नहीं दोनों टीमां ने बोलना बिल्कुल नहीं बोलना किसी खिलाड़ी ने प्लीज बेनती है रेट पा मेरा भीर जी की रहती रेट पवा दो उधर साढ़े जीता साड़ा भीर ढिलो साहब एक 100 रुपया राजू दे भेज दे मान सम्मान लवी मुंडे ने बहुत तकड़ी कबड्डी पाई है एक 100 रुपया जीता साड़ा यारा दा यार ढिलो फेरो के पिंड वाला कार बाजार वाला भाई जी थोड़े ₹7 जी पिछे आए थोड़े प्लीज भाई जी कबड्डी पाओ खेड मैदान लावे तो रमनदीप सिंह जी मोना खेड मैदान कबड्डी पाउन के लिए वधेगा लाओ देखते भी यह खिलाड़ी भी नौजवान ने लखे वर्गे गुरबीर डीबी वर्गे खिलाड़ियों के नाल लवेरा समा खेड मैदान गुजारे है तो दुनिया का स्टार खिलाड़ी बनिया मेरे वीरो कट्ठे खेडे ने कनेडा खिलाड़ी पहली बार जो वीजा लगा इन्होंने खिलाड़ियों का लाभ उधरले पासे पही अमनदीप की कबड्डी क्या सनेर पिंड वाला नौजवान उधरले पासे पॉइंट जेड़ा सनेरा की टीम के खत भी जोड़ता है लाओ गुरचरण सनेर जी करो गल किंगरे परिवार के खिलाड़ी की उधर मैं बेनती करो दोनों टीम जल्दी तो जल्दी 64 किलो दी अपना मान सम्मान ले लो स्टेज उत्ते जाके 64 किलो भारतीय टीम लभी खबरें थोड़ी जी रेस खोल देती मेरे वीर लाओ सामने देखो एक पासे सोना है ते दूसरे पासे देखो खेड दे मैदान विच लग्या जोर होगी बल्ले बल्ले लाओ सामने एक पासे सुखदेव है दूसरे पासे सोना है थसे ते सोना है थसे ते सुखदेव है लाओ होगी बल्ले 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 बहुत तकड़ा मैच खेडिया जा रहा दोनों टीमों के दरमियान उधर विशेष मान सम्मान किए जा रहे ने सतनाम सिंह कली कली कबड्डी का स्वाद है लो देखो सामने एनू कहते पट्टू चंडिया कोच सियाने का लो देखो सामने खेड के मैदान गप्परू ने रोल डकती अगे सिट के किकर का छापा आ मुंडिया ने रोल डकती अगे सिट के किकर का मोछा ताड़िया मार दो भाऊ दे ताड़िया मार दो भाऊ दे भाऊ कहते कहते भाविया कहता मैं ढाओ लाओ देखो पाई हुई कबड्डी नबी राज करी गल इस राजवान की जेड़े जापी ने जफा लाया इकबाल सिंह सरपंच वकीलों वाले वालों उन्होंने 100 रुपए बलविंदर सिंह जी और किसानों जगजीत सिंह टूरनामेंट कमेटी को 500 रुपया भेज दे असं उन्होंने बहुत धन्यवाद करते हैं निशत्र सिंह जी बराड़ साहब अनार सिंह जी मनीला के बैठे इन्हों मैचों का पूरा आनंद माणते हैं आ देख रहे हैं वाह नौजवान मारो हाड़ी इस गभरू के नाते मारो हाड़ी मेरे वीर मलोकिया की धरती से भी इस खिलाड़ी ने इसे तरह बहुत कबड्डिया तगड़िया पाइया है लाओ देखते इधरले पासे सुखदेव के लिए मीता साड़ा वीर 100 रुपया भेजता है बूइया वाले दे सुखदेव के लिए बहुत बड़ा मान पुजया है ये आपो अपनी माया लै लो मेरे मित्रों क्योंकि कली कली कबड्डी बड़ी तकड़ी पै रही है ना एक पासे देखो सामने कुलवंत सिंह कंता है ते दूसरे पासे अमनदीप सिंह नंबर लैके वापस मुड़ता होया लभी राज आ मुंडे की करिए गल आप लाभ इधरले पासे खेड मैदान सोना सनेर पिंड वाला कबड्डी पाउन के लिए वाधा होया है के बिच गहरे चलना दे बबर शेर ना रहंदे गुजे कौन थले थले तूफाना नू सागर बिच ना पैंदे गुजे उधर सीधा साडा वीर होला वाली वाला उस वीर का धन्यवाद करते मन्ना मरूड अवतार ब्रांड साडा वीर हांगकोंग वाला उन्होंने वीर का वाला धन्यवाद है लव इन्हों मैचों का आनंद मानते मनीला रूज बैठे साडे वीर कवैत वाले साडे वीर का सारे का वाला धन्यवाद करते हैं नार सिंह जी मनीला रूज बैठे सीधे मैचों का आनंद मानते हैं कलदीप भांगर पिंड वाले की पई हुई कबड्डी के खेडनी हो कबड्डी दुध डर गए नहीं पाईदा दो माघ महीने में छड़ना पैंदा निगर जाईदा सहनी पैंदियां जेत हार दिया तूफान दी मार मित्रों पाना नहीं सौखा हुंदा भाई कबड्डी का स्टार मित्रों जेते मैच वधिया लगता भाई एक बारी शहीदां दे नाते ताड़ियां मार दिओ जे मैच वधिया लगता तां इधर देखो कबड्डी का सरदार कि चार पुत मारे पंजवीं मां मारी छेवां आ मारिया सतवां बाप मारिया सत्त मार के कहना पाना मीठा
सरबंस दानिया वे तेरा कौन देगा तेरा सरबंस दानिया वे तेरा कौन देगा तेरा इधरले पासे साडे इंद्रजीत सिंह जी काका कनेडा कस्बाना वड़ा मान सम्मान कोट कोट के सिरे ते लई मान सम्मान भेज गए बहुत बहुत धन्यवाद वड़ा धन्यवाद करते उन्हां वीरां दा लावे उधरले पासे खेड मैदान दे विच अमनदीप सिंह मोना खेड मैदान दे विच कबड्डी पाउंदे लई वादा होया है उधरले पासे टक्कर हो चुकी है कि टक्कर होगी शेरां दी ताके कुल जमाना कापी हुई जितनगे जिन्हां दे टौलिया पट्टा विच जाना अज मैच ओयो जितनगे जिन्हां दे डौलिया पट्टा विच जाना चलो पुत्रा मां कबड्डी माठ परिवार की बहुत वड्डी देण है सच्चे पातशाह चढ़ती कला रखे तां सामने देखो बलविंदर सिंह जी खालसा ट्रांसफार्मर वाले उन्हां दे भतीजे की पाई हुई कबड्डी नूं देखांगे उधर इंद्रजीत सिंह जी काका पूरे खुश है लो सामने देखो एक पासे फेर लखा दूजे पासे राजू है उहनूं राजू राजू कहिंदे ने जेड़ा मेरे दिल ते राज है करदा है उहनूं राजू राजू कहिंदे ने जो दिल ते राज है करदा एक पासे देखो गज्जन वालिया पुत पूरा तकड़ा होके गुरप्यार सुनेर जी इंद्रजीत सिंह जी काका राजू दे ले भी 100 रुपया धावी दे लई भेजदे ने वड्डा धन्नवाद करदे हैं उधरले पासे इंद्रजीत सिंह जी काका कनेडा कस्बाना इधरले पासे सोने की पई हुई कबड्डी है लो सामने खेड मैदान भी देखते हैं सुखदेव सिंह पुइयां वाली नौजवान है ते पर पॉइंट जिहड़ा सनेरा दी टीम दे खाते जुड़ गया है चल भी नौजवाना पा कबड्डी के जिवें पंछी भरदे ने उडारी समाना विच उवें भरदे ने उडारी खिडारी मैदाना विच परखे जाने ने जोर जवाना विच अज सारिया दे सामने ओ केड़ा चंद वांगू चमकूगा अज तारिया दे सामने केड़ा चंद वांगू चमकूगा अज तारिया दे सामने लो इधर देखो सामने खेड़ दे मैदान दे विच इह अमनदीप सिंह बोना गुरप्रीत डीपी दा यार है बागे पंडोरी वाले दा यार है देखो अगली पैंदी होई कबड्डी गुरजन सनेर जी जीता ढिलो अपना वीर फेरो क्या वाला भी पुजिया होया है बलराज सिंह जी कारा भीर भी पहुंचे है जीते ढिलो वालों आस वीर दे लई राजू दे लई वड्डा मान सम्मान इस धावी दे लई पुज गया है उधरले पासे मुकाबला सख्त है आ देख रहे नौजवान पॉइंट जेड़ा अपनी टीम दे खत जोड़दा है चल भी कदी भंगर पिंड वालिया हां जी कलवंत सिंह जी राज दी कमेंट्री तो खुश हो गए प्रगट सिंह मैया वाले खुर तो उन्होंने 100 रुपए भेज रहे हैं असि उन्हों का धन्यवाद करते हैं राज सिंह कमेंटर 100 रुपए बहुत वड्डा धन्यवाद राज दे लई मान सम्मान अगले सालों के लिए पुजना है इधर भी देखो खेड़ दे मैदान दे विच कि बाजा वर्गी झपट मारदा लाउंदा कैंची भारी सिर कट जाफी नू दुनिया जानदी सारी सिर कट जाफी नू भाई दुनिया जानदी सारी वाकई दुनिया के रिकॉर्ड पैदा करने बहुत औखे ने मेरे वीरो दुनिया के रिकॉर्ड पैदा करने बहुत औखे ने इधरले पासे खेड मैदान विच राजू दी पई हुई कबड्डी है लाओ देखदी है कि आजो जी ने नचना खंडे दी तार ते आजो जी ने नचना खंडे दी तार ते सिंह मार दे ठोकर तख्तो ताजा नू ना फड़ चंद्रिए ना फड़ चंद्रिए उड़दे पाजा नू मारो हां ताड़ियां बल्ले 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 लै सनेर पिंड वाले आ स्वाद आई जांदा है लावो उधरले पासे सुखदेव सिंह पुइयां वाले दी धरती दा जिथों दे साडे वीर खेड प्रमोटर हां जी गिंदी मानना वाले दा प्रभ विशेष सम्मान लवे गिंदी साडा वीर उधर जीता ढिलो साडी जिंदगी दा यार पहला भी बहुत वड्डी माया भेजी है एक 100 रुपया होर राजू दी कबड्डी तो खुश होके भेजते हैं सच्चे पातशाह चढ़ती कला रखे इदां दर्शक वीरो मैच वधिया लगदा एक बारी जोरदार ताड़ियां मार दे दो हाटी मंद लई जोरदार ताड़ियां मार दे लो सामने देखांगे खेड दे मैदान विच एक पासे गब्बा दूजे पासे देखो जे मैच वधिया लगदा ताड़ी मार के दस्यो मेरे वीर भाई वाह धन्यवाद है दर्शक वीरो धन्यवाद है सनेर पिंड वाला सनेरवी जी दो मिनट स्टेज ते दर्शन दो सनेरां दा स्पेयर खिलाड़ी अपना मान सम्मान इधर मेरे नाल आन के फड़ लवे कस्बाने दे इंद्रजीत सिंह जी काका उन्हां दे सत्कारयोग वीर साडे वीर मान सम्मान दे रहे ने बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं
राज कमेंटर जी अपना आके सम्मान ले लैन। हाँ जी तरसेम सिंह जी 200 रुपया भुइया वाली सुखदेव के लिए पहुंच गया। सामने खड़े ने साडे वीर उधरले पासे इंद्रजीत सिंह जी काका उन्होंने सत्कारी वीर खड़े ने। आ जिहड़ा हुणे हुणे मैच खेडिया गया है बाबे के क्लब सनेर दे पॉइंट रहे ने हरगोबिंद क्लब सनेर दे पॉइंट रहे ने 12.5 तेरे विचों कोट करोड़ करां दे पॉइंट रहे ने 14 मारहा ताड़ी मेरे वीर मैच बहुत सोहना खेडिया गया है। आओ जी उधर सामने साढ़े वीर मान सम्मान आओ सामने खड़े ने कसवाणिए राजू का मान सम्मान फड़ लो प्लीज मेरे वीर वाजा दे रहे ने स्पेयर खिलाड़ी मान सम्मान ले लो। हाँ जी असी अगले मैचों सैमीफाइनल दाइया सवेर तो लैके देख रहे भी सतनाम सिंह जी आप ग्राउंड कढ़ रहे हैं सो जल्दी आप टाइया क्लीयर करा उधर इकबाल सिंह जी साडे साबका सरपंच वकीलों वाला एक 100 रुपए का मान भेजते पंजाबी मां बोला तो खुश हो गए जथेदार कलवंत सिंह जी जो बरनाले वाले मैनेजर साहब ने जामनी साहब गुरुद्वारे दे अपना धन्यवाद करा उन्होंने वालों बहुत बड़ा माण है। इकबाल सिंह जी साबका सरपंच साहब कहते हैं भी मैं पूरा खुश हाँ बरनाले वाली कमेटी के उत्ते पूरे नगर से 5100 रुपए का मेरा वड्डा योगदान होगा आने वाले कबड्डी के कैंप के उत्ते बहुत वड्डा धन्यवाद है। इकबाल सिंह जी साढ़े साबका सरपंच साहब उनका बहुत वड्डा धन्यवाद है। सैमीफाइनल दियां टाइयां पैण जा रही है ते आ चौथा क्वार्टर फाइनल मैच जिहड़ा खेड मैदान दे विच शुरू हो चुका है उधर जगराज जग्गा साडा वीर ते रसाल होनी सतनाम होनी गुरप्रीत होनी बलविंदर होनी कवैत दे विच बैठे बड़े माण करदे आ ना बोलां दा बहुत बहुत धन्यवाद है। चौथा क्वार्टर फाइनल मैच बाबे के क्लब सनेर वर्सेस ड्रोली पहला वकीलां वालियां ते वकीलों वाले की टीम नूं बेनती की थी हुण सनेर वालियां नूं बेनती करदे आ भी थोड़ियां भी दो टीम है जे एक बना के खेड लो थोड़े वर्गी टीम भी नहीं बनती बाकी गल ओ सच है। सरदार इकबाल सिंह जी सरपंच पिंड वकीलों वाले तो वो साडे टूरनामेंट कमेटी के प्रबंध में देख के मेले में देख के बड़े खुश होए तो उन्होंने ऐलान किया कि आने वाले मेले वास्ते 5100 रुपया सानू देने का उन्होंने भरोसा दिता अगले साल 5100 रुपये सानू मेले वास्ते देंगे असी उन्हां दा समूह कमेटी वालों समूह ग्राम पंचायत वालों धन्यवाद करते हैं जी हाँ आखते हैं। नाल साडा वीर शीरा होलां वाले कनेडा उन्होंने वालों भी बहुत बड़ा मान 500 रुपए का राज दिल पुजे है आप धन्यवाद करा सा वीर शीरा होला वाली का चरणजीत डगरू दे बैठा नाल भाई लड्डू ने सारे मिलके जस गगड़े का भरावान वाला प्यार है धन्यवाद करा शीरा होला वाली का साडा वीर विशेष तौर पर पुजे है आप बड़ा धन्यवाद करा उधर साढ़े एन आर आई वीर जुगराज सिंह जी सिद्धू साहब सतनाम सिंह जी सिद्धू रसाल सिंह जी आलख गुरप्रीत सिंह जी सिद्धू सुखदीप सिंह जी टॉर हुई कवैत वाले बाहर बैठे पूरी खुशी के पल महसूस कर रहे थे लै भी खेड के मैदान पैंती हुई कबड्डी आप देखा जलाल पिंड वाले करी खा इस नौजवान की गल मैं बेनती करूंगा वीरे भाई अगले आप टाइया क्लीयर कर लीए संदीप जी जल्दी तो जल्दी अगलिया टाइया क्लीयर कर लीए जल्दी तो जल्दी ग्राउंड खाली हो जाना फिर कोई स्वाद नहीं आना अगले राउंड दी टाइया भी सैमीफाइनल मैचा दी जल्दी दे नाल पा दिओ जी सैमीफाइनल मैचा दी टाइया 8:11 का जरा समा है वह इस वे हो चुका है मेरे वीर सही तो चौथा क्वार्टर फाइनल मैच जरा गुरचरण जी खेड मैदान खेडा जा रहा है इस तो बाद दो सैमीफाइनल खेडे जाएंगे एक फाइनल मैच खेडा जाना है लो गुरजीत सलीणे पिंड का इस वे गभरू कबड्डी पाने लिए वध्या होया है यह सलीणे पिंड का गुरजीत चार पिंडां दे जाफी ने एक कहिंदे राजिआं ने पिंड का पाला है लो पाले राजिआं दे नाल मुकाबला जिहड़ा है वह खेड मैदान दे विच हो चुका है तो इस वे पॉइंट मेरे वीर बाबे के कबड्डी क्लब सनेर की टीम के हिस्से जा जुड़ा है पॉइंट जाफी का चार परचियां ने चार परचियां दे विचों दो पहलियां परचियां चक्कियां जाणगियां उन्हां दा पहला सैमीफाइनल होवेगा ते फिर दो परचियां चक के दूजे सैमीफाइनल दीआं टाइयां जिहड़ियां पाईआं जाणगियां लो ग्राउंड दे विच जिहड़ियां टाइयां उह पै रहीआं लो दो परचियां चक्कियां गईआं ने ते दर्शक वीरो अपने जिहड़े ध्यान है इस माइक वल कर लिओ भी पहला जिहड़ा सैमीफाइनल मैच है
ਸੀਚੇਵਾਲ ਵਰਸਸ ਸੀਚੇਵਾਲ ਵਰਸਸ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿੱਤਣ ਵਾਲੀ ਟੀਮ ਦਾ ਸੀਚੇ ਇਹਦਾ ਆਪਾਂ ਦੂਜਾ ਸੈਮੀ ਕਰਵਾਵਾਂਗੇ ਜੀ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕੋਟ ਕਰੋੜ ਤੇ ਵਕੀਲਾਂ ਵਾਲੇ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਖੇਡਿਆ ਜਾਣਾ ਹੈ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਟੀਮਾਂ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਣ ਕੋਟ ਕਰੋੜ ਤੇ ਵਕੀਲਾਂ ਵਾਲੇ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਜਿਹੜਾ ਮੈਚ ਹੈ ਉਹ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਖੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਸੌਖੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਆਪਣੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਣ ਸੁੱਖੇ ਉਨੀ ਤੇ ਲੱਖੇ ਉਨੀ ਖਿਡਾਰੀ ਆਪਣੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਥੋੜਾ ਰਸ਼ ਹੈ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਬੇਨਤੀ ਆ ਵੀ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਆਪਾਂ ਤੁਰ ਫਿਰ ਕੇ ਮੇਲਾ ਵੇਖੀਏ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਲਓ ਸ਼ੇਰਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਨੇਹਰਾ ਪਿੰਡ ਦਾ ਬਾਬੇ ਕੇ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਸਨੇਹਰ ਦੀ ਟੀਮ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਇਹ ਹੈ ਸ਼ੇਰਾ ਲੈ ਵੀ ਖਿਡਾਰੀਓ ਵੀਰੋ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਤੋਂ ਆਹੀ ਖੋਈ ਜਾਂਦੇ ਆ ਆਪਣੀਆਂ ਬੋਤਲਾਂ ਹੀ ਖੋਈ ਜਾਂਦੇ ਆ ਪਾਣੀ ਵਾਲੀਆਂ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਬੱਡੀ ਵੇਖ ਲੈਣ ਦਿਓ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਕਬੱਡੀ ਵੇਖਣੀ ਹੈ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਾੜੀ ਆ ਜਾਣੀ ਹੈ ਹਾੜੀ ਨੇ ਮੱਤ ਮਾਰ ਲੈਣੀ ਹੈ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਵੀਰੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਬੱਡੀ ਵੇਖ ਲੈਣ ਦਿਓ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਹੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਜਦੋਂ ਹਾੜੀ ਹੂੜੀ ਵੱਢਦੇ ਹੋਏ ਵੀ ਫਲਾਨੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਬੜੇ ਵਧੀਆ ਸੀ ਉਹ ਪਿੰਡ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਵਧੀਆ ਸੀ ਪਰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਵਿਚਾਲੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਵਾਦ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿਚਾਲੇ ਅੜਿੱਕਾ ਨਹੀਂ ਬਣਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹਨੂੰ ਸਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਲਓ ਇਸ ਵੇਲੇ ਲੱਖਾ ਪਿਆ ਸਨੇਹਰਾ ਵਾਲਾ ਉੱਚਾ ਲੰਮਾ ਕੱਦ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰਜੀਤ ਤੂੰ ਦਾ ਉੱਚਾ ਲੰਮਾ ਕੱਦ ਸੀਗਾ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ ਦਾ ਵੀ ਕੱਦ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਜਿਹੜਾ ਉੱਚਾ ਲੰਮਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਉਂਗਲ ਖੜੀ ਕਰਦਾ ਤੇ 8 ਫੁੱਟ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦਾ ਕੰਮ ਲਓ ਵੇਖੋ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਭਰੂ ਪਿੰਡਾ ਸਾਫੂ ਵਾਲੀ ਆ ਲਓ ਦੇਖੋ ਸਾਹਮਣੇ ਪਾਈ ਹੋਈ ਕਬੱਡੀ ਖੇਡ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਚਾਰੇ ਜਾਫੀ ਆਪਾਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਖੇਡ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਭਲੂਰ ਪਿੰਡ ਵਾਲਾ ਲਓ ਦੇਖੋ ਸਾਹਮਣੇ ਖੇਡ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਕੜਾ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਪੰਡਾ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਭਲੂਰ ਵਾਲਾ ਬੱਲੇ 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 ਹਾਂ ਇਹ ਆ ਮੇਰੇ ਵੀਰੇ ਨੰਬਰ ਡਰੋਲੀ ਭਾਈ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੁੜਦਾ ਹੋਇਆ ਆਓ ਲੱਖਿਆ ਪੁੱਤਰਾ ਪਾ ਕਬੱਡੀ ਖੇਡ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਖੇ ਦੀ ਪੈਂਦੀ ਹੋਈ ਕਬੱਡੀ ਫਿਲਹਾਲ ਵਾਲਿਆ ਕਰੀ ਗੱਲ ਇਸ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਪਹਿਲੇ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਕੋਟ ਕਰੋੜ ਵਰਸੇ ਵਕੀਲਾਂ ਵਾਲਾ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਟੀਮਾਂ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਣ ਕੋਟ ਕਰੋੜ ਵਰਸੇ ਵਕੀਲਾਂ ਵਾਲੇ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇਰੀ ਤੇ ਟੀਮਾਂ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਇਹਨਾਂ ਟੀਮਾਂ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਮੈਚ ਖੇਡਿਆ ਜਾਣਾ ਹੈ ਸੀਚੇਵਾਲ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿੱਤਣ ਵਾਲੀ ਟੀਮ ਦੇ ਨਾਲ ਦੂਜਾ ਸੈਮੀਫਾਈਨਲ ਮੈਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੇਡਿਆ ਜਾਊਗਾ ਇਹ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਖਿਡਾਰੀ ਨੋਟ ਕਰ ਲੈਣ ਲਓ ਗੁਰਜੀਤ ਸੁਲਹੀਣੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਗੱਭਰੂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਬੱਡੀ ਪਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਧਿਆ ਹੋਇਆ ਐਨ ਛੋਟਾ ਕੱਦ ਹੈ ਪਰ ਕਹਿੰਦੇ ਚਾਰੇ ਜਾਫੀ ਵੀ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮੰਨੇ ਪਰਮੰਨੇ ਜਾਫੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਧੀਆ ਜਾਫੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸਮੇਂ ਦੀ ਕਬੱਡੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਵਧੀਆ ਜਾਫੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਮ ਹੈ ਇਹ ਪਾਲਾ ਨੌਜਵਾਨ ਇੱਕ ਜਲਾਲਪੁਰ ਦਾ ਲੋਹੀਆਂ ਦਾ ਏਰੀਆ ਕਿ ਇਹੋ ਦੁੱਲਾ ਇਹੋ ਜਾਉਣਾ ਇਹੋ ਹੈਗਾ ਇਹੋ ਸੁੱਚਾ ਇਹੋ ਦੁੱਲਾ ਇਹੋ ਹੈਗਾ ਜਿਉਣਾ ਨੀ ਜਲਾਲਪੁਰੀ ਪਾਲਾ ਅੜੀਓ ਬਾਹਲਾ ਹੀ ਸੋਹਣਾ ਨੀ ਜਲਾਲਪੁਰੀ ਪਾਲੇ ਦੇ ਵੀ ਜੱਫਿਆਂ ਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਦੁਨੀਆਂ ਮਰੀਦ ਹੈ ਪਰ ਉਧਰ ਕੁਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੂਚਨਾਵਾਂ ਦੇ ਲਈ ਮਾਈਕ ਓਵਰ ਟੂ ਸਟੇਜ